फतेहपुर ऑटोटेक में आपका स्वागत है। ये Hyundai i10 आई हुई है और इसमें चेक लाइट इशू है और दिखाते हैं हम आपको। गाड़ी को करते हैं स्टार्ट, तो ये देख सकते हैं गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है और ये चेक लाइट आ रही है। ये देख सकते हैं चेक लाइट है और ये रेस भी ले रहे हैं। तो देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो चेक लाइट आ रही है तो अब स्कैनर लगाना पड़ेगा, पहले देख लेते हैं। और कोई इशू नहीं है, गाड़ी में पिकअप वगैरह सब सही है और आरपीएम थोड़ा डिले जा रहा है, बाकी और कोई दिक्कत नहीं है। तो देखते हैं स्कैनर लगा के क्या फॉल्ट है। तो चाबी हमने ऑन कर दी है और डायग्नोस करके देखते हैं Hyundai। और क्या फॉल्ट आता है वो दिखाते हैं हम आपको। ये इसके चेसिस नंबर आ गए और साल आ गया, 2016 मॉडल है, G1.1 है। तो यस करते हैं, सिस्टम सिलेक्शन, इंजन और रीड ट्रबल कोड करके देखते हैं क्या फॉल्ट है। तो ये रीड ट्रबल, तो ये फॉल्ट कोड आए हैं P2159 व्हीकल स्पीड सेंसर, बी रेंज परफॉर्मेंस और P0 300 रैंडम मल्टीप्लाई सिलेंडर मिसफायर और ये है P0 301 सिलेंडर 1 मिसफायर और P0 304 सिलेंडर 4 मिसफायर। और ये देख सकते हैं सब एक्टिव पे हैं, तो इसी वजह से चेक लाइट आ रही है। तो देखते हैं 1 और 4 में क्या फॉल्ट, क्योंकि रैंडम तभी देगा जब एक से ज़्यादा सिलेंडर मिसफायर करेंगे, तो रैंडम मिसफायर सिलेंडर में ये देगा। तो देखते हैं क्या फॉल्ट कोड है। फॉल्ट है गाड़ी में, फॉल्ट कोड तो दिख चुका है। तो इंजन साइड देखते हैं और 1 नंबर 4 नंबर सिलेंडर को देखते हैं। तो ये देख सकते हैं, तो इसको निकालते हैं, एयर फिल्टर वगैरह खोल के देखते हैं। तो एयर फिल्टर खुल चुका है और देख सकते हैं ये 1 नंबर है और ये 4 नंबर लीड है। 1 नंबर 4 नंबर मिसफायर कर रहे हैं, कभी कभी छोड़ पकड़ कर रहे हैं, इसलिए रैंडम में भी देगा और मिसफायर भी आएगा। तो हम सबसे पहले इसके प्लग खोल के देखते हैं, क्योंकि अभी गाड़ी मिसिंग नहीं कर रही है। तो प्लग खोलना, 1 नंबर 4 नंबर दोनों। तो अभी गाड़ी में बिल्कुल मिसिंग नहीं है। सबसे पहले हम प्लग ही चेक करते हैं, खोलना प्लग। तो ये देख सकते हैं प्लग खोला जा रहा है। तो ये 1 नंबर प्लग खुल चुका है, निकालना। और देख सकते हैं वाल की जगह का बिल्कुल परफेक्ट है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये प्लग चेंज नहीं हुए। सब प्लग खोलो और नंबर से रख दो। तो देख सकते हैं ये 1 नंबर है, ये 2 नंबर, ये 3 नंबर, ये 4 नंबर। और गाड़ी मिसिंग भी बिल्कुल नहीं है अभी प्रेजेंट टाइम में। और इनको देख सकते हैं, ये प्लग लग रहा है चेंज ही नहीं हुए कभी। ये डैमेज है, ये यहाँ से गैस मारने लगते हैं बैक साइड से, पूरे में जंग लगे हुए हैं, कभी चेंज ही नहीं हुए। तो इनको सबसे पहले इन्हीं को चेंज करते हैं और फिर क्लियर कोट करके देखते हैं। और वाल साइड से हमको यहाँ पे से सही दिख रहे हैं, इसलिए हेड पे तो हमें शंका नहीं लग रही है। ये आप देख सकते हैं। तो ये देख सकते हैं ये चारों प्लग हम चेंज कर रहे हैं और ये वाले प्लग यहाँ से शॉर्ट दिखा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे
ये पीलापन आने का सबसे मेन रीज़न यही होता है। और प्लग की हालत आप खुद देख सकते हैं। तो लो इनको फिटिंग करो प्लग को। तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि किनको किनको ECM में मिला है और किस किस को हेड के वाल में मिला है, और प्लग से भी हो सकता है। तो किसको किसको कहाँ पे मिला है कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो प्लग चेंज करके और हम इसको क्लियर कोट करते हैं एक बार। तो क्लियर कोड सक्सेस हो चुका है और नो फॉल्ट कोड है। नो फॉल्ट तो पहले भी हो जाता, हम क्लियर करते, और इसलिए क्लियर नहीं किए कि पहले फॉल्ट ट्रैक करते हैं, देखते हैं कहाँ पे है फॉल्ट, उसके बाद आगे देखते हैं। तो अभी चेक लाइट जा चुकी है और RPM अपने से हाई होके लो हो रहा है। तो अब ये गाड़ी पहले चलाना पड़ेगा, उसके बाद ही पता चलेगा कि रैंडम ये कोड दे रहा है और ये अपने चेक लाइट इशू ख़त्म हुआ या नहीं हुआ, क्योंकि अभी तो ये नो फॉल्ट कोड देगा, ये देख सकते हैं। और मुझे जहाँ तक लगता है प्लग पे ही फॉल्ट था, क्योंकि कस्टमर बोले अभी कि गाड़ी कभी कभी बंद भी हो जाती थी, क्लच दाबो तो गाड़ी बंद हो जाती थी, क्योंकि फायरिंग नहीं करेगा 1 नंबर 4 नंबर तो गाड़ी बंद होगी। तो इसीलिए मल्टीप्लाई सिलेंडर का कोड भी बन रहा था इस पे। और गाड़ी में जब मेरे पास आई तो मिसिंग बिल्कुल नहीं थी और इस समय भी नहीं है। तो ये आप देख सकते हैं इस समय भी मिसिंग नहीं है। तो हमें प्लग पे ही फॉल्ट लगा और अब इसको चला के देखते हैं फॉल्ट बन रहा है या नहीं बन रहा है। तो अभी नो फॉल्ट कोड है और ये रैंडम वाला इतनी जल्दी जाता नहीं है फॉल्ट। तो कि कौन कौन लोग कितना कितना परेशान हुए हैं ये कमेंट करके ज़रूर बताना। हमको एक बार ECM में भी मिला है, वॉल पे भी मिला है और टैपिट पे भी मिला है, मिसफायर पे रैंडम वाला। तो आप लोग कमेंट ज़रूर करें और इसको चला के भी देखते हैं। तो हमने गाड़ी को रोड पे ले लिया है और AC ऑन कर देते हैं और सिटी पे चला के देखते हैं, क्योंकि सिटी पे ही गाड़ी बंद भी होती थी। तो चला के देखते हैं बंद होती है या नहीं, और चेक लाइट इशू आ रही है, चेक लाइट प्रॉब्लम हो रही है क्या नहीं। तो देख सकते हैं अभी चेक लाइट नहीं आ रही है और AC भी ऑन है और सिटी में चला रहे हैं। तो चला लेते हैं फिर दिखाते हैं, अगर प्रॉब्लम आती है तो दिखाते हैं। तो अभी तक तो नहीं आई है चेक लाइट और सिटी में चला ही रहे हैं। तो अभी हम लोग 5-6 किलोमीटर चला के आ चुके हैं और सिटी में अभी चेक लाइट भी नहीं आई है और गाड़ी भी बिल्कुल सही चल रही है, गाड़ी बंद नहीं हो रही, देख सकते हैं AC ऑन है। पहले क्या था, बंद हो जाती थी गाड़ी और ये कस्टमर चला रहे हैं गाड़ी तो बोल रहे हैं गाड़ी अब सही है पहले से, क्योंकि पहले मिसिंग भी करती थी, बीच बीच में गाड़ी बंद होती थी। तो वर्कशॉप में पहुंचते हैं और देखते हैं जब, और स्कैनर भी लगा के देखेंगे। गैरेज पे आ चुके हैं और स्कैनर लगा के देखते हैं कोड नोटेबल कोड है या नहीं। गाड़ी तो सही चल रही है और चाबी ऑन भी करते हैं। लो स्कैनर निकालो और गाड़ी को एक बार स्कैन करके देखते हैं। गाड़ी तो सही हो गई है, क्योंकि कस्टमर भी बोल रहे हैं गाड़ी पहले से सही है। और जो झटका मारती थी, जो बंद हो जाती थी, तो इतने में वो 10 बार बंद होती बता रहे थे। तो इन्हीं के सामने स्कैन करते हैं और इनका चेहरा नहीं दिखाना बोल रहे हैं, मैं सामने नहीं आऊँगा यूट्यूब के, मतलब इनकी वीडियो ना बनाएं।
आप देख सकते हैं ट्रबल कोड करते हैं तो नो फॉल्ट कोड, तो गाड़ी अपनी हो गई क्लियर एकदम। देखो जो फॉल्ट रहा है ये नो फॉल्ट कोड है, सही है ना। तो पहले से गाड़ी भी सही है जो बंद हो रही थी, ठीक। और वो वाली आवाज़ भी ख़त्म हो गई तुम्हारी अब। तो आपने देखा ये स्पार्क प्लग डालने से रैंडम मिसफायर जा चुके हैं, जो 1 नंबर और 4 नंबर में आ रहा था। तो ये पहली बार हमको मिला है ऐसा कि हमने प्लग चेंज किया तो ये रैंडम वाला जा चुका है और आवाज़ वाली ख़त्म हुई। ये पाइप के बुश से आवाज़ आ रही थी, पाइप की खड़खड़ खड़खड़ की। तो ऐसा ही टेक्निकल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।